थीप्ड अलार्म। इसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आप स्मार्टफ़ोन का इस्तेमाल करते हैं। कई बार आप किसी दूसरे के घर जाते हैं या कहीं सफ़र कर रहे हैं या किसी शादी में जाते हैं और आप अपना फ़ोन कहीं रख देते हैं। ऐसी स्थिति में अगर आपका फ़ोन कोई टच करता है तो आपको उसका पता नहीं चलेगा। कई बार बच्चे भी रखे फ़ोन को टच करने लगते हैं और फ़ोन खराब होने की आशंका रहती है। सोचिए, अगर कोई आपका फ़ोन टच करे और उसमें अलार्म बज जाए तो कोई आपका फ़ोन टच नहीं कर पाएगा। मेरा नाम विनय कुमार है। bkindia19.com में आपका स्वागत है। आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इस एप्लीकेशन की रेटिंग 4.4 है और बहुत से लोगों ने इसको डाउनलोड किया है। ये एक अच्छी एप्लीकेशन है। इसको जब आप डाउनलोड करेंगे तब ये आपसे एक जीमेल आईडी मांगेगा। आप वो जीमेल आईडी डाल दें। उसके बाद में पासवर्ड सेलेक्ट कर लें। पासवर्ड इसीलिए कि जब हम कोई ऑप्शन या इसका फीचर एक्टिवेट करेंगे तो साउंड बहुत तेज़ आती है, तब हमें पासवर्ड डालकर ही उसको बंद करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, मैंने इसको पहले ही इंस्टॉल किया हुआ है। मैंने ओपन पर क्लिक किया। देखिए, इस तरीके का एक मोबाइल स्क्रीन पर एक इंटरफेस आ रहा है मेरी मोबाइल स्क्रीन पर। इस एप्लीकेशन के 4 फीचर आ रहे हैं: चार्जर डिटेक्शन मोड, मोशन डिटेक्शन मोड, प्रॉक्सिमिटी डिटेक्शन मोड और सिम डिटेक्शन मोड। मैं आपको चार्जर डिटेक्शन मोड के बारे में बताऊंगा कि ये कैसे इसको एक्टिवेट करते हैं, कैसे काम करता है। कुछ ही विज्ञापन आ रहे हैं, इसको इग्नोर कर दें। देखिए, चार्जर डिटेक्शन मोड, मैंने इस पर क्लिक किया। प्लीज़ रिकनेक्ट द चार्जर। जब मैं इसमें चार्जर कनेक्ट कर दूंगा तभी ये एक्टिवेट होगा। देखिए, मैंने इसमें चार्जर कनेक्ट कर दिया है। अब ये मैं टच करता हूँ, अब ये एक्टिवेटेड, जी हाँ, ये एक्टिवेटेड हो गया दोस्तों। अब आप अपना फ़ोन बंद करके चार्जिंग के लिए बेफिक्र होकर रख दें। जैसे ही कोई चार्जिंग से इस फ़ोन को हटाएगा, बहुत तेज़ साउंड आएगी। आप तुरंत समझ जाएँ कि मेरा फ़ोन किसी ने टच किया है। देखिए दोस्तों, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये मैंने चार्जर हटा दिया। ये देखिए दोस्तों, ये पासवर्ड आ गया। मैं इसको पासवर्ड डालकर बंद करूँगा, 451 6, और ये मैंने बंद कर दिया दोस्तों। ये अब बंद हो गया। इसी तरीके से मोशन डिटेक्शन मोड भी एक्टिवेट कर सकते हैं आप। प्रॉक्सिमिटी डिटेक्शन मोड एक्टिवेट करके आप अपनी जेब में रख लें और फिर आप प्रैक्टिकल कर देखें। जब आप अपना मोबाइल अपने हाथ से निकालेंगे तो आप एक साउंड सुनेंगे, बहुत तेज़ी से, बहुत तेज़ साउंड आएगी। तो आप समझ जाएँ कि आपका किसी ने फ़ोन निकाल लिया आपकी जेब से। दोस्तों, मार्केट में जा रहे हैं या घर से बाहर जा रहे हैं तो ये एप्लीकेशन बहुत ही यूज़फुल है। इसी तरह से सिम डिटेक्शन मोड भी आप चेक कर सकते हैं। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर नीचे की साइड में ये शेयर का बटन आ रहा है, यहाँ से आप शेयर भी कर सकते हैं। कोने में ये देखिए 3 डॉट आ रहे हैं, यहाँ से आप सेटिंग में भी जा सकते हैं। यहाँ से आप सेटिंग में जाएं। ये ऊपर वाला टच ना करें, क्योंकि ये अगर टच करेंगे तो ये आपसे पैसे मांगने लग जाएगा। यहाँ पर जरा आप टच करेंगे, एप्लीकेशन को परचेज करने के लिए कहेगा, लेकिन हम फ्री वाली एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं। यहाँ से देखिए, आप ग्रेस टाइम बिफोर अलार्म का टाइम सेट कर सकते हैं। यहाँ से कोई सा भी 1 सेकेंड 2 सेकेंड जो भी आप डालना चाहें। इसके बाद में अलार्म बीप, ये देखिए यहाँ से कोई भी बीप रिंग अलार्म टोन जो है आप सेट कर सकते हैं यहाँ से। इसी तरीके से सिक्योरिटी, यहाँ से आप अपना पिन पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं सेटिंग में जाकर। ये यहाँ पर देखिए, सेंसर चेंज मोशन सेंसिटिविटी हाई कर दें, लो कर दें, मीडियम कर दें, जैसा भी आप रखना चाहते हैं, और ओके पर क्लिक कर दें तो ये वहीं पर सेट हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा।
मैं इस तरह के नए-नए वीडियो बनाकर आपके लिए लाता रहता हूँ। वीडियो पसंद आए